अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, फिश पास होंगे। मैं हूं आपका गाइस इस्माइल जान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सिंध पोल्ट्री फार्म है। जैसे कि आपको पता है, पिछले व्लॉग में मैंने आपको दिखाई थी मुर्गियां। जी हाँ, पोल्ट्री फार्म से मैं मुर्गियां लेकर आया था, तो फिर अब उनकी रिजल्ट का पता चलना था कि वो कितने अंडे देती हैं। 9 मुर्गियां। आप सोच रहे होंगे सिर्फ 9 मुर्गियां, इसलिए मैं 9 मुर्गियां लेकर आया था ताकि मुझे इनकी रिजल्ट का, इनकी पहचान का पता चले कि ये रोज़ाना कितने अंडे दे सकती हैं, क्या है क्या नहीं। लेकिन आज उनके रिजल्ट का पता चलने वाला है, वो कितने अंडे दे रही है वो भी आपको इस व्लॉग में दिखाऊंगा। लेकिन सबसे अहम बात, सुबह तो मैंने इनको फीड दे दी, लेकिन शाम तक फीड उनकी ख़त्म हो चुकी है। तो अब मैं चलता हूँ टंडो अलायार शहर जाऊँगा, वहाँ से इनके लिए मैं फीड लेकर आऊँगा। सारा मंजर मैं आपको इस व्लॉग में दिखाऊँगा। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कितने अंडे दिए हैं। जी हाँ, ये अंडे देती हैं तो सिर्फ शाम के ही टाइम पे। तब तक मैं शहर से वापस आ जाऊंगा। वापस आने के बाद ही मैं आपको दिखाऊंगा कि इन 9 मुर्गियों ने कितने अंडे दिए हैं। तो चलते हैं शहर, शहर के बाद मिलते हैं मुर्गियों के पास। जी दोस्तों, तो मैं निकल चुका हूँ टनोला यार के लिए मुर्गियों की फीड लेने के लिए। जी दोस्तों, मैं पहुँचा चमन नाके पे और भाई की शॉप पर, जहाँ पे आपको हर किस्म के परिंदे नज़र आएंगे, कबूतर भी नज़र आएंगे, खरगोश नज़र आएंगे। ये उबैद भाई से मैं फीड लेता हूँ। तो चलता हूँ अंदर, आपको दुकान की जो है ना छोटी सामान आपको विजिट कराता हूँ। माशाल्लाह ये देखिए परिंदे, क्या बात है। ये पैर मुख्य तोते और छोटे ये आसिला वाले तोते भाई, ये मज़ा ही मज़ा है। क्या बात है, इनकी क्या नज़ारे हैं भाई। और इनकी बोलियाँ तो सुने माशाल्लाह, चूँ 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 चूँ। भाई अंदर तो रौनक लगी पड़ी है। ये मुनासिब रेट में आपको यहाँ से मिलेंगे उबैद भाई की दुकान से। यहाँ जी हाँ बिल्कुल, देखें माशाल्लाह कितने बहुत ही प्यारे हर किस्म का परिंदा, छोटा चूज़ा, कबूतर, खरगोश, हर चीज़ आपको यहाँ से मिल सकती है। तो जी दोस्तों, मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ भाई की शॉप पर। और भाई आपको बताएं कि भाई इनका रेट क्या है? 1800 रुपये का। माशाल्लाह, दो देंगे 1800 में। और दूसरों का हर किस्म के माशाल्लाह यहाँ पे परिंदे मौजूद हैं। ये ऑस्ट्रेलिया का है, बाहर मुल्क का है? ऑस्ट्रेलिया का है। हाँ, तो भैया आपका लोकेशन बता दी मैंने, आपको दिखा दी। तमन्ना के से थोड़ा आगे भाई की शॉप है, यहाँ पे आपको हर किस्म के परिंदे यहाँ पे मिल सकते हैं। और रही बात फीड की, माशाल्लाह ये देखें आप, हर किस्म की आपको यहाँ पे फीड मिलेगी। तो मैं भी यहाँ से भाई से फीड ही लेने आया हूँ मुर्गियों के लिए। तो सोचा को भाई आपको विजिट करा लूँ। तो ये भाई क्या भाई, जब भी आपका दिल करे यहाँ पे आ जाएं, और इंशाल्लाह मुनासिब रेट में आपको भाई फीड भी देंगे और ये परिंदे भी आपको देंगे। जी दोस्तों, मैं पहुंच चुका हूं टनोलियार में और भाई की दुकान पे मौजूद हूं। यहाँ पे फीड लेने आया हूं। यहाँ पे हर किस्म के परिंदे आपको मिलेंगे बिल्कुल मुनासिब रेट में। जी दोस्तों, मैंने उबैद भाई को बोला कि फ़ीड निकालो 7 किलो। उबैद भाई ने फ़ीड निकालना शुरू की, तकरीबन 150 रुपये 1 किलो थी। तो इस वजह से मैंने 7 किलो फ़ीड उबैद भाई से निकलवाई, क्योंकि 9 मुर्गों के लिए 7 किलो फ़ीड बहुत है। ये तकरीबन, ये आप देख रहे हैं, तकरीबन 15 दिन चल जाएंगे आराम से। 9 मुर्गियों के लिए ये बहुत है, क्योंकि सुबह शाम 2 टाइम देने के लिए। तो मैंने उबैद भाई को बोला 7 किलो, लेकिन उबैद भाई के पास थी 9 किलो, तो 6 किलो। तो सिर्फ 6 किलो के हुए 150 के हिसाब से 900 फीड लेकर घर ही पहुंचा। तो मेरे छोटे छोटे बिल्लियों ने मेरा इस्तकबाल किया, बोले हमारा गोश्त कहाँ है भाई, गोश्त। आके मेरी गाड़ी को देखने लगी, लेकिन मैं गोश्त इनका लेना भूल गया। मुझे भी दुख हुआ। ये मेरा बहुत इस्तकबाल करे जब से मैं शहर पे आता हूँ, तो ये मौसम निगाह से मुझे देखने लगी। और ये रही फीड जो मैं टंडोला यार से ये जाली लेकर आया हूँ। तो और ये फीड तकरीबन 6 किलो थी।
तो बिल्लियों के लिए मुझे गोश्त मैं भूल गया, तो फिर मुझे दोबारा वापस जाना पड़ेगा असीम भाई के पास। ये थी फीड जो आपको देख रहे हैं, ये फीड, ये और फीड भी है, और फीड और दोनों को साथ मिला के मिक्स करके देते हैं। बाजरी और ये फीड दोनों मिक्स करके ले जाएंगे तो आपको ये थोड़ा सस्ता भी पड़ेगा, क्योंकि अगर सिर्फ आप फीड देंगे तो ये आपके लिए बहुत महंगी पड़ेगी। सही गाना भाई। ये हमारा आजिम भाई जिससे मैं रोज़ाना यहाँ से गोश्त उठाता हूँ दिल्ली के बच्चों के लिए, जो आपने व्लॉग में देखा। ये हमारे गांव के कुत्ते। जी दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह शहर से मैं वापस आ गया और मुर्गियों के लिए फीड भी लेकर आ गया, वो भी मैंने आपको व्लॉग में दिखा दी है। तो चलो चलते हैं अब मुर्गियों के पास, देखते हैं कि मुर्गियों ने आज कितने अंडे दिए। जब मैं सुबह मैंने चेक किया था तो सुबह उसने 2 अंडे पहले दे चुके थे, वो 2 अंडे मैंने उठा के रख दिए, और गाँव के लड़के आए, बच्चे आए, वो 2 अंडे लेकर गए। लेकिन अब की रिजल्ट चेक करते हैं कि शाम के टाइम इन्होंने कितने अंडे दिए हैं। तो चलो चेक करते हैं, आपको दिखाते हैं। तो जी दोस्तों, मैं अंदर पहुंच चुका हूं कि आज रिजल्ट चेक करना है कि आज इन्होंने कितने अंडे दिए। सुबह इन्होंने 2 अंडे दिए थे, तो आज चेक करते हैं। माशाल्लाह 3 अंडे यहाँ पे पड़े हुए हैं, और माशाल्लाह 2 अंडे ये पड़े हुए हैं। तो आज के दिन इन्होंने तकरीबन 3 अंडे ये, 2 अंडे ये, और सुबह 2 अंडे, 7 अंडे, यानी ये 9 मुर्गियाँ हैं। 9 मुर्गियों ने 7 अंडे दिए। क्या बात है, रिजल्ट तो माशाल्लाह इनका बहुत ही अच्छा है। अभी ये भी अंदर जा रही है शायद अंडे देने के लिए, इसका भी मुंह लगा पड़ा है अंडे देने के लिए। तो ये था आज का रिजल्ट। हाँ जी दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट आपके सामने है। पहली मरतबा मैंने को चेक किया तो इनका कितने अंडे दे रही हैं। 9 मुर्गे में से इन्होंने 7 अंडे दिए, 100 सुबह के टाइम, और 5 अंडे आपके सामने इन्होंने शाम के टाइम दिए हैं। यानी लेयर मुर्गी, सफ़ेद मुर्गी जो फार्मी मुर्गी है, उनका रिजल्ट ये है कि 9 मुर्गियों में से 7 अंडे, अभी भी एक जो है ना मुर्गी वो बैठने की कोशिश करे, लगता है वो भी अंडा देगी। तो इस हिसाब से लगे तो 9 मुर्गियों ने तकरीबन 7-8 अंडे देती हैं। तो जी हाँ, ये बिल्कुल ताज़ा फ्रेश अंडे हैं माशाल्लाह। ये अंडे भी बहुत ही बड़े हैं, इनका रिजल्ट भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। लेकिन एक अंडा जो बड़ा था मैंने उसको तोड़ा था, तो उसमें 2-2 टिक्कियाँ निकली थी। जी हाँ, एक अंडे से 2-2 टिक्कियाँ भी निकलती है, और लजीज भी है। तो लोग जो बोलते हैं कि भाई आप कितने का सेल कर रहे हो। जी मैं 25 रुपये का अंडा सेल कर रहा हूँ, लेकिन आज के बाद, इस व्लॉग के बाद, मैं ये अंडा 30 रुपये करने जा रहा हूँ। क्योंकि जब मैं शहर गया था फीड लेने के लिए, वहाँ से मैंने शहर से मालूम किया, वहाँ पे भी सादा अंडा 25 रुपये में सेल हो रहा है। जी हाँ, इस साइड जो आप देख रहे हैं, तो ये देखिए, ये मशीन से अंडे बन रहे हैं, और ये केमिकल वाले यानी नकली अंडे बन रहे हैं। ये भी दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं, ये नकली अंडे हैं, मशीनों से बने केमिकल, ये शहर में सेल हो रहे हैं। यही खाने से इंसान के अंदर कई बीमारियां पैदा होती है, तो इंसान बीमारी में फंस जाता है। तो ये ताज़ा बिल्कुल फ्रेश अंडे हैं आपके सामने, ये 30 रुपये। अगर आप दोस्तों को भी ये फ्रेश अंडे चाहिए तो आप इस नंबर, व्हाट्सअप मेरा नंबर है 0311 36 61 576, स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, इस नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। जरकी स्टाफ, जरकी मोरी, आरिसत, जिसकानी, और आप विलेज खान मोहम्मद बोजदार वाले दोस्त भी मेरे से अंडे फ्रेश ले सकते हैं, सिर्फ व्हाट्सअप नंबर पे रब्ता करने के लिए। ये था आज लेयर मुर्गी का रिजल्ट जो मैंने आपके सामने पेश किया। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, किसी और जगह पे आपको मुर्गियों के बारे में बताएंगे। तो एक कोमल हैदराबाद से जिन्होंने मुझे कमेंट किया था, उसने कहा था कि भाई आप जो है ना मिस्री मुर्गियां भी रखें, तो इंशाल्लाह उसकी बात पे भी अमल करेंगे। कोमल, आपकी राय देने का बहुत शुक्रिया। इरफान बोजदार जो है, खान मोहम्मद बोजदार, उसने फेसबुक पे कमेंट किया था, भाई आप जो है ना मिस्री मुर्गियाँ भी रखें। तो उस भाई का भी बहुत बहुत शुक्रिया, इरफान भाई का। तो इंशाल्लाह वो भी इस अनकरीब व्लॉग में, अब दूसरा जो व्लॉग मैं बनाऊंगा तो मैं मिस्री मुर्गियां लेने जाऊंगा, तो उनका रिजल्ट भी चेक करेंगे। फार्मी मुर्गियां भी आपने रिजल्ट देख लिया, मिस्री मुर्गियों का भी रिजल्ट आप देखेंगे इंशाल्लाह। मेरा यकीन है आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। तो अगर मेरे आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, और अपनी कमेंट में राय दें, क्या ये सही है या मैं मिस्री मुर्गियां लेकर आऊँ। कब आपकी राय ज़रूर दें। आपको मेरा व्लॉग कैसे लगता है ये भी आप लाजमी मुझे बताएं। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपने भाई आगा इस्माइल को इजाज़त देती है। अल्लाह हाफिज़।